मैं करमवीर सिंह योगा टीचर आज आपको स्नोरिंग और स्लीप एपनिया मतलब खराटे के लिए योगाभ्यास करेंगे। नींद में सांस लेते समय तेज आवाज और कंपन होने को खराटे कहते हैं। इसकी आवाज जब पैदा होती है जब हवा का बहाव गले की त्वचा में स्थित टिश्यू में वाइब्रेशन पैदा कर देता है। खराटे सांस अंदर लेते समय नाक या मुंह किसी से भी आते हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं जैसे एलर्जी, साइनस, श्राप, नींद की गोलियां, मोटापा। तो अभी हम पहले थोड़ी सी वॉर्मिंग एक्सरसाइज करेंगे जो मेरे पहले वीडियो को रेफर कर लेना वॉर्मिंग एक्सरसाइज में, ठीक है। जैसे पीटी जो होती है स्कूलों में जो पीटी सिखाते हैं वो। अभी हम सूर्य नमस्कार करेंगे। सूर्य नमस्कार इसको 5 से 10 राउंड 20 राउंड जो आप करते हैं, क्योंकि सूर्य नमस्कार हीट को जनरेट करता है और आपके जो सारे सिस्टम्स हैं जैसे एंडोक्राइन सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, इनको सबको एक्टिवेट करता है। इनको सुचारू रूप से कार्य करते हैं जब आप सूर्य नमस्कार करते हैं। तो मैं पहले सूर्य नमस्कार बता देता हूं। ये पहला पोजिशन है, नमस्ते। दूसरा उत्थान हस्तासन, पाद हस्तासन। सांस भरते हुए बायां पैर पीछे, सांस छोड़ते हुए पर्वतासन, सांस भरते हुए लेट जाइए, सांस छोड़ते हुए सष्टांग पोज, सांस भरते हुए भुजंगासन, सांस छोड़ लीजिए पर्वतासन, सांस भर के बायां पैर आगे अश्वसंचालन आसन बोलते हैं, फिर पाद हस्तासन, फिर उत्तान हस्तासन, नमस्ते आसन, ठीक है। अभी पहले हम ग्रीवा को घुमाएंगे मतलब नेक रोटेशन। इनहेल करेंगे ऊपर, एक्सहेल करेंगे नीचे, इनहेल एक्सहेल। अभी इनहेल एक्सहेल, इनहेल एक्सहेल, इनहेल, फिर घुमा देंगे सांस भरते हुए, फिर सांस छोड़ते ही नीचे जाएंगे तब, फिर दूसरी साइड, फिर हम करेंगे ताड़ासन और तिर्यक ताड़ासन। सांस भर, फिर सांस छोड़ दिया दूसरी साइड में, फिर सांस भर दी। अभी हम करेंगे पाद हस्तासन। रोक के रखेंगे कम से कम 30 सेकंड की एक आसन को। सांस भरिए ऊपर, सांस छोड़िए नीचे। अभी हम करेंगे अर्ध चक्रासन। ऐसे यहां पे इसको एल्बो को क्लोज कर देंगे और अंगूठे को यूं डाल दें, यूं करें, एल्बो क्लोज। अभी सांस भरते हुए पीछे, आए सांस लेते रहिए, फिर सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे। फिर हम करेंगे बैठ जाएंगे, बैठ के करेंगे पश्चिमोत्तानासन। सांस भर के ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे, सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे। फिर हम करेंगे सिंह गर्जनासन जो थायराइड पे बहुत इफेक्ट आता है। इसमें वज्रासन पे बैठ जाएंगे और आगे ऐसे हाथ खोल देंगे और सांस भरेंगे और गले से जोर से आवाज निकालेंगे, मुंह को खोल के जैसे सिंह गर्जना करता है। खूब जोर से आवाज निकालिए ताकि ये तो आसनास हो गए। अभी हम करेंगे प्राणायाम। प्राणायाम इसमें सारे प्राणायाम करने हैं, हार्ड वाले भी और नॉर्मल वाले। अभी पहले हम करेंगे भस्त्रिका में दिखा देता हूं। वैसे आप मेरे पहले वाले वीडियोस रेफर कर सकते हो, बट मैं बता देता हूं भस्त्रिका कैसे करना है। सांस भरेंगे हाथ ऊपर, सांस छोड़ेंगे हाथ नीचे,
साउंड डालेंगे तो हमारी थायराइड पे इफेक्ट ज्यादा पड़ेगा, इसलिए हम की साउंड डालेंगे हम ऐसे। और इसी भस्त्रिका कई तरह की है, इसको हम दूसरी तरह भी कर सकते हैं, जैसे सांस भरूंगा नाक से, छोड़ सकता हूं मुंह से, ठीक है। फिर हम करेंगे कपालभाति। कपालभाति में एक्सहेलेशन सिर्फ मतलब सांस छोड़ना है, लेना आपके शरीर के द्वारा अपने आप जाएगा, जैसे प्राणायाम 5 से 10 मिनट एक कर सकते हो एक प्राणायाम को। फिर हम करेंगे उज्जाई। इसमें उज्जाई बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही अच्छी चीज है, ठीक है। जैसे हम कई तरीके से कर सकते हैं उज्जाई को भी, जैसे हम सांस लेंगे तब भी कैसे करेंगे, दोनों नाक से, अभी छोड़ेंगे तो थ्रोट को नीचे करके गर्दन को, और बाएं से छोड़ेंगे, फिर दोनों से ले लेंगे ऐसे साउंड करके ही। इसमें आपको क्या सोचना है कि जैसे एक पाइप है और पाइप से आप हवा को ड्रॉ कर रहे हो अंदर, और छोड़ोगे तब भी पाइप की तरफ फील करना है, ठीक है। फिर भरेंगे, फिर हम करेंगे ब्राह्मणी और उद्गीत। उद्गीत ऐसे होता है जैसे ओम चांटिंग करते हैं, इसको 5 से 10 बार। फिर नाक से, फिर ब्राह्मणी, जैसे आपको ज्ञात ही होगा, कानों को बंद कर लेंगे अंगूठे से, 2 उंगलियों पे, आंखों पे, और 2 उंगलियां ऊपर 2 नीचे। सांस भरिए, इसको आप अपने हिसाब से आवाज को निकालिए ताकि आपको टेंस ना दे। कई बार क्या होता है, हाई वॉल्यूम निकालोगे तो आपका सिर में थोड़ा सा टेंस हो जाएगा, कम निकालोगे तभी। तो अपने अनुसार इसको वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। फिर नाक से और मुंह से, दोनों से कर सकते हैं इसको, ठीक है। अभी हम करेंगे मेन मूर्छा प्राणायाम है इसमें, जो इसमें थायराइड में और पैराथायराइड में बहुत इफेक्टिव है। मूर्छा मीन्स मूर्छित, मूर्छा मीन्स मूर्छित हो जाना, ठीक है। इसमें हम करेंगे, पहले सांस भरेंगे और फिर इसमें खेचरी मुद्रा बना लेंगे। खेचरी मुद्रा होती है जीभ को मोड़ के तले में लगा देना और फिर ऊपर ले जाएंगे, और फिर यहां पे सांभवी मुद्रा करेंगे। सांभवी मुद्रा वो होती है जो भ्रिकुटी में ध्यान लगता है, यहां पे, मतलब इसमें मूर्छा प्राणायाम में खेचरी मुद्रा भी है और सांभवी भी। ऐसे, ठीक है। फिर इसमें मुद्रा जैसे मैंने बता दिया है, ये मूर्छा प्राणायाम है। इसमें आप विपरीत कड़ी कर सकते हैं, जैसे विपरीत कड़ी मैंने बताया था आसनास में भी, ये विपरीत कड़ी है। बस थोड़ा सा यहाँ उठाइए ताकि आपकी चुटी आपके कॉलर बोन पे मिली रहे, चिन कॉलर बोन से सटी रहे, फिर धीरे धीरे नीचे जाए। बंधाज इसमें क्या है, इसमें बंधाज लगा सकते हैं आप, जैसे जालंधर बंद तो बहुत जरूरी है। जालंधर बंद कैसे होता है, सांस भरिए और चुटी को नीचे लगाइए कॉलर बोन पे और रोक के रखिए, जितनी देर तक रोक सकते हैं। फिर इसमें त्रिबंध भी लगा सकते हैं, मूल बंद,
उद्यान पद और साथ में जालंधर पद, वो सांस निकाल के लगता है। छोड़ेंगे तो पहले जालंधर पद, फिर उद्यान पद, फिर मूल पद, ठीक है। फिर इसमें क्रिया कर सकते हैं हम, जैसे नेति, नेति सूत्र नेति और जल नेति, ठीक है। एक लुटिया आती है, उससे आप एक नाक से डालिए, दूसरे से निकलेगा वार्म वाटर करके, ठीक है। और सूत्र नेति में धागा आता है, धागे से नाक से निकालिए, मुंह से, नाक से अंदर जाएगा, मुंह से नीचे निकल जाएगा, ठीक है। और कुंजल क्रिया करना है इसमें, जैसे पानी पी लेंगे कागासन में बैठ के, ऐसे पानी पिएंगे जितना पी सकते हैं, 1 लीटर 2 लीटर एक ही घूंट में, हटाना नहीं है। और फिर ऐसे करके यहां से दबाएंगे, ये 3 उंगलियां अंदर डालेंगे और पीछे वाली जीभ पे लगाएंगे ताकि वोमिटिंग सेंसेशन हो, वो पानी निकल जाए, ठीक है। ये भी ओम ओम करके, और या अंदर ही अंदर अपनी सांस पे ध्यान दीजिए। और योग निद्रा क्या होता है, इसमें सजेशंस होते हैं। योग निद्रा में आप शवासन पे लेट जाएंगे और उसके बाद आप ऐसे शवासन पे लेटेंगे, तो अपना ध्यान अंगूठे से लेके ऊपर लेते आएंगे, हर पार्ट में घुमाएंगे, फिर दूसरी साइड में घुमाएंगे, ऐसे योग निद्रा बनती है। तो ये था हमारा आज का सेशन। तो ये था हमारा आज का सेशन खराटे व स्नोरिंग पर। इसमें आप अंग्रेजी वोवल AEIOU का भी उच्चारण करना 15 से 20 बार, जितनी आपकी सामर्थ्य।